उम्मीद करता हूँ कि अपने नए घर में तुम खुश होगी। वैसे मैं ये भी जानता हूँ कि मेरी उम्मीद सही ही है। बहुत दिनों से सोच रहा था कि तुम्हें एक खत लिखूं, लेकिन हिम्मत ही नहीं कर पाया। आज कलेजा मजबूत करके तुम्हें ये खत लिख रहा हूँ। तुमने बिना पानी की मछली देखी है? कोई जानवर देखा होगा जिसकी गर्दन काट दी जाती है और वो तड़पता रहता है कितनी देर तक। इंसान देखा होगा जिसके फेफड़ों तक हवा ना पहुंच पाने पर वो तड़पता है हवा के लिए, एक एक सांस के लिए। जिस रात तुम दुल्हन बनकर किसी और के घर गई, उस रात में इन सब से कहीं ज्यादा तड़पा था। जिस्म में जान तो थी मगर रूह जैसे मर चुकी थी। मेरे दोस्त मुझे समझा रहे थे मगर मैं सिर्फ तुम्हें ही देख पा रहा था। उस रात मेरी एक आवाज पर बहुत कुछ हो जाता, लेकिन वो तुम ही थी जिसके कारण मैं कुछ ना कर पाया। एक बेबस किसान की तरह अपना घर, अपनी फसल जलते हुए बस देखता रहा। तुम्हारे एक वादे ने मुझे जीते जी मरा हुआ महसूस करने पर मजबूर कर दिया। क्या तुम नहीं जानती थी कि तुम्हें दुल्हन बने देखना मेरा सबसे बड़ा सपना था, लेकिन दूसरे के लिए नहीं बल्कि अपने लिए। फिर तुम दुल्हन कैसे बन गई जब मैं दूल्हा नहीं बन पाया? उस रात मैंने हमारे हर उस चैट को पढ़ा जिसमें तुमने हमारे लिए सपने बुने थे, जिसमें तुमने मेरी होने की हामी भरी थी। मैं तुम्हें दोष नहीं दे रहा, लेकिन कोई और है भी तो नहीं जिसे अपनी इस हालत का जिम्मेदार कह सकूं। तुम्हारी नई जिंदगी शुरू हुई है, धीरे धीरे तुम्हें आगे बढ़ना ही होगा, लेकिन मैं तो उसी रात के साथ जुड़ा हूँ। ऐसा लगता है कि उसी रात ही मेरी मौत हो गई और तब से मैं बिना रूह के जिंदा लाश बना घूम रहा हूँ। मैं तुम्हारी जगह किसी और को नहीं दे सकता। सच कहूँ तो इतनी हिम्मत ही नहीं है मुझ में। तुम्हारे साथ मजबूरी थी मगर मेरे साथ नहीं है। तुम मुझे याद मत करना, एक बुरा सपना समझकर भुला देना, यही तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा। तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहता था, तुम बस खुश रहना। मैं तुम्हारी यादों में हमेशा खुद को जिंदा